दोस्तों, दुनिया की वाहिद इस्लामिक एटॉमिक पावर पाकिस्तान के महान दिफाई तजिया निकार और गजवा हिंद प्रोजेक्ट के सीईओ जैद हमीद का मानना है कि भारत जल्दी ही गिलगित बाल्टिस्तान में आएगा और हमारा गिलगित बाल्टिस्तान कैप्चर कर लेगा। उसके बाद भारत बोलेगा कि अपने न्यूक्लियर एहसास है, यानी कि अपने न्यूक्लियर आर्म्स छोड़ो, सरेंडर करो हमारे सामने, उसके बाद हम तुम्हारी थोड़ी सी टेरिटरी तुम्हें वापस दे देंगे। तो ये प्लान है भारत का, भारत पूरा प्लान बना चुका है। तो दोस्तों, आइए सुनते हैं गजवा हिंद के संस्थापक जैद हमीद की ये बातें। Been a red line. We should have gone for a limited war in Kashmir at that time. We did not. We allowed them to crush the Kashmiri resistance totally, change the demography completely, build the defensive line on the line of control so strong that now Pakistan cannot penetrate it. And we allowed Indians to build up their army along Gilgit, Baltistan, and Skardu, which is now an invasion level army. And now we will have to fight the war not in the Indian occupied Kashmir, but in Gilgit, Baltistan, and Azad Kashmir. We did not take the war to them, so they'll bring the war to us now. And we will lose territory in the beginning because they will come. I would like to ask here, because it's the same topic which you just said. God forbid, if Indian attacks is basically what we analyze is, it's for the northern Pakistan, Gilgit, Baltistan. They are keeping their parliamentary seats, the Senate seats in their parliament since 1960, and AJK also. So we know that they want to show their people back home that they have retained the Kashmir. They have taken the Pakistani Kashmir and Gilgit Baltistan. So they will be going for that for sure. But God forbid if we lose, it's just a what if scenario. If we lose Gilgit Baltistan and AJK, will Americans and Israelis and some of our Arab friends and European blackmail us to sign the ceasefire truce with India, like what Israel has been doing with the Arab countries? Do you fear that? It can happen like that. So if the Indians, God forbid, enter Pakistan and capture our territory, that will be the time when we will be in a position of weakness. And to secure our territories back, if there is a peace agreement, if there is a negotiation, if there is a discussion, you can be sure that it will be directed towards Pakistan's nuclear program. The world powers, if they step in, they will step in on the side of India. And they will insist that Pakistan should surrender its nuclear weapons if we want our territories back. So that will be the cost you'll have to pay for the stupidity today, for not preparing for the war that is imminent. We will be pressurized to surrender our nuclear weapons if we want our territory back. And if we do that, we will not even get, we will lose our nuclear weapons, we'll lose our security, and we will not get our territory back. In fact, we will lose more territory. Look at Ukraine today. दोस्तों, पाकिस्तान में दो बातें बहुत ज़्यादा होती है। आपको याद है पिछले साल या उससे भी 2020 में बिलावल भुट्टो ने कहा था कि पाकिस्तान की आर्मी तो कहती थी हम श्रीनगर ले लेंगे और ये ले लेंगे, कश्मीर ले लेंगे, ये ले लेंगे, लेकिन अब हालात ये हो चुके हैं कि हमको हमारा मुजफ्फरनगर बचाना पड़ेगा, मुजफ्फराबाद बचाना पड़ेगा। मुजफ्फराबाद इनके सो कॉल्ड आज़ाद कश्मीर की राजधानी है, जिसको हम POK बोलते हैं। तो अब पाकिस्तान में इस तरह की बातें होने लग गई है कि भारत गिलगित बाल्टिस्तान ले सकता है। और दोस्तों, गिलगित बाल्टिस्तान इसलिए भी भारत को ले लेना चाहिए, हालांकि वो हमारा लीगली हिस्सा है, लेकिन अब एक तरह से देखा जाए तो गिलगित बाल्टिस्तान में भी धीरे धीरे भारत के पक्ष में हवा बन रही है, क्योंकि वहाँ के जो मुसलमान थे उनको पहले इस्लामिक जिहाद का उनको जहर पिलाया गया, उनको इस्लामिक जिहाद के नाम पर बेवकूफ़ बनाया गया, उन्हीं के बच्चे लेके उन्हीं का कत्लेआम करवाया गया, कश्मीर में भेजा गया 10-10, 20-20 हज़ार रुपए पे। तो ये बातें अब उनको समझ में आ रही है कि यार कौन हमारा, हम किसके साथ ज्यादा खुश रहेंगे। तो वो आए दिन पाकिस्तान के खिलाफ, पाकिस्तानी आर्मी के खिलाफ वहां पर जलसे करते रहते हैं, कईयों की मौत हो जाती है, कईयों को डिटेन कर लिया जाता है। इस वजह से भी गिलगित बाल्टिस्तान में भारत के पक्ष में हवा बन रही है। दूसरी बात यह कि गिलगित बाल्टिस्तान के लोग आए दिन इंटरनेट उनके पास भी है, तो वो देखते हैं कि कैसे कश्मीर में विकास हो रहा है 370 हटने के बाद, भारत कितना वहाँ के लोगों को प्रायोरिटी दे रहा है, जॉब्स वगैरह आ रही है, खुशहाल एक सिविल सोसाइटी होती है वो लाई जा रही है। दूसरी बात है कि पाकिस्तान के जो आर्मी है उन्होंने
उनके जो बड़े बड़े जनरल्स, उन्होंने गिलगित बाल्टिस्तान में बहुत बड़े बड़े कब्जे भी कर रखे हैं उनकी जमीनों पर, जो वहाँ के लोकल लोग हैं उन्हीं की जमीनों पर कब्जे कर रखे हैं। यही कारण है कि गिलगित बाल्टिस्तान में धीरे धीरे भारत के पक्ष में हवा बन रही है। हम ये नहीं कह सकते कि 100% बन गई है, लेकिन अब बनना शुरू हो गई है। तो जब तक आप किसी टेरिटरी को ले नहीं सकते, या तो जबरदस्ती लो, लेकिन आप तब लो जब वहां के लोग भी आपके साथ हो। तो दोस्तों, जैद हमिद का ये मानना है, और ना सिर्फ जैद हमिद का बल्कि पाकिस्तान के अंदर से भी ये आवाज उठने लग गई कि भारत अब धीरे धीरे एग्रेसिव हो रहा हो उसका गिलगित बाल्टिस्तान लेने के लिए। अगर गिलगित बाल्टिस्तान हमारे पास आ जाता है तो हम सेंट्रल एशिया से कनेक्ट हो जाएंगे, ताजिकिस्तान हमारे जैसे 60-70 किलोमीटर ऊपर आ जाएगा, बीच में अफगानिस्तान की एक पतली सी बाखान कॉरिडोर आएगी, हमारे पास कजाकिस्तान होगा, रशिया होगी, पूरा साउथ एशिया। अगर भारत जुड़ता है तो भारत एक बहुत आगे जा बहुत आर्थिक रूप से संपन्न होगा, जिसका लाभ आसपास के सभी देशों को मिलेगा। और पाकिस्तान भी ये स्वीकार लेता है तो पाकिस्तान की भी इकोनॉमी बहुत अच्छी होगी। बिना भारत के पाकिस्तान बच नहीं सकता, बिना भारत के पाकिस्तान तरक्की नहीं कर सकता। अब तक अमेरिका उसको एड दे रहा था, इस वजह से पाकिस्तान आगे जा रहा था, थोड़ा बहुत पाकिस्तान के पास पैसा आता था, उनकी उनकी जो व्यापार था वो चलता था। दोस्तों, पिछले 40 साल के इतिहास में ये भी बड़ी सोचने वाली बात है कि दोस्तों ये भी बड़ी सोचने वाली बात है कि अमेरिका जो पाकिस्तान का बहुत बड़ा एलाय था, उसने पहली बार पाकिस्तान के न्यूक्लियर बम के बारे में भी बात की है, जो एक बहुत बड़ी बात है। और ये बात झूठी भी नहीं है, क्योंकि अब अमेरिका को ये डर सताने लग गया है। हालांकि पाला भी अमेरिका ने था, सांप पाला भी अमेरिका ने था, लेकिन चूंकि अब अमेरिका को चाइना को काउंटर करना है तो उसमें भारत की जरूरत पड़ेगी। और भारत का मानना है कि हम दोनों को, पाकिस्तान और चाइना को, एक साथ नहीं देख सकते, तो पाकिस्तान के दांत तोड़ने जरूरी। इसका मतलब पाकिस्तान जो न्यूक्लियर बम की धमकियां देता है उसको डी न्यूक्लियराइज करना बेहद जरूरी है। और ना सिर्फ ये भारत के लिए बल्कि पूरी दुनिया भर के लिए, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान कोलैप्स हो रहा है, उसकी इकोनॉमी लगभग खत्म हो चुकी है, तबाह हो चुकी है, उसके नॉर्थ वेस्ट में वापस से टीटीपी अंदर आ रही है, वहां पर आधे से भी ज्यादा जो उनका जो फाटा एरिया है उस पर अब टीटीपी का राज चल रहा है। बलूचिस्तान आप जानते ही हो कि फड़फड़ा रहा है, वो कभी भी आजाद हो सकता है। और अब सिंध के लोगों में भी भयानक गुस्सा है, क्योंकि जो भी बाढ़ आई है तो सिंध के गरीब लोगों को कीड़े मकोड़ों की तरह बाहर फेंक दिया, मतलब उनके लिए कुछ कर ही नहीं रही है जो पाकिस्तान की पंजाब सरकार है। मच्छरदानी अब जाके खरीद रहे हैं, जब तक वो आधे से ज्यादा डेंगू से मर गए। तो बलूचिस्तान में और सिंध में भयानक गुस्सा है इस वक्त पाकिस्तान की, जो चलाते पंजाबी है वहां के, पाकिस्तान के पंजाबी उनके खिलाफ। तो अब अमेरिका का ये एनालिसिस है कि पाकिस्तान अब कोलेप्स हो सकता है, और अगर कोलेप्स होगा तो जाहिर है वहां पर जो रेडिकल्स मुल्ला हैं जो, उनके हाथों में ये न्यूक्लियर बम आ सकते हैं, और इससे पूरी दुनिया की शांति है वो खतरे में पड़ सकती है। तो अब धीरे धीरे पाकिस्तान को डी न्यूक्लियराइज भी किया जा सकता है, और इस पर विचार शुरू कर दिया गया है। क्योंकि दोस्तों, अगर पाकिस्तान, क्योंकि पाकिस्तान के पास दोस्तों नॉर्थ कोरिया को हम खतरा, अमेरिका खतरा मानता है, लेकिन उसके पास खींच कर 15 न्यूक्लियर बम ही है, लेकिन पाकिस्तान के पास कम से कम 200 के लगभग, हालांकि जो रिपोर्ट है वो बताते हैं कि उसके पास 165 से 170 है, लेकिन एक बार सिब्री ने कहा कि अनऑफिशियल रूप से 200 भी इसके पास बम हो सकते हैं, और 200 पूरी दुनिया को खत्म करने के लिए काफी है। और अगर ये किसी जिहादी मुल्लों के हाथ में चला जाए तो बहुत बड़ा खतरा हो सकता है। यही कारण है दोस्तों के अमेरिका भी अब मान बैठा कि अगर हमें भारत को, चाइना को काउंटर करने में मदद देनी है तो भारत का ध्यान पूरी तरह से चाइना पर होना चाहिए, जिसके लिए जरूरी है कि पाकिस्तान के जो न्यूक्लियर बम्स हैं, न्यूक्लियर आर्म्स हैं, उनको यूएन वापस ले और पाकिस्तान को एक डी न्यूक्लियराइज कंट्री बनाए। बाकी भारत भी पाकिस्तान की मदद कर देगा अगर वो सारा जिहाद और इस्लामिक जिहाद जो भी कुछ है वो छोड़ दे तो। और रही बात गिलगित बाल्टिस्तान की, तो वो तो भारत का हिस्सा है ही सही। अमेरिका भी अभी अब समझ में अमेरिका ने जब उस वक्त जब अमेरिका को भारत को काउंटर करना था तो अमेरिका ने पाकिस्तान को न्यूक्लियर हथियार बनाने में मदद करी, उसको सर्टिफिकेट्स दिए कि हाँ आप बनाओ बनाओ, ताकि भारत को काउंटर किया जा सके। लेकिन चूंकि भारत एक डेमोक्रेसी था और अमेरिका को समझना चाहिए था कि वो आने वाला समय में हमारा एलाय बन सकता है, जो अब बन भी रहा है। अब अमेरिका को और वेस्टर्न कंट्रीज को यही काम करना पड़ेगा, अगर भारत को पूरी तरह से चाइना के ऊपर फोकस करना है, जो करना पड़ेगा, तो पाकिस्तान को डी न्यूक्लियराइज करना पड़ेगा। जय हिंद दोस्तों।